हाय फ्रेंड, देखिए किस तरफ शॉर्ट लेग करेक्शन का ट्रीटमेंट किया जा रहा है। मतलब छोटी और बड़ी पाँव को कैसे इसको समांतराल किया जा रहा है चिरोपैथिक ट्रीटमेंट द्वारा, चिरोपैथिक डॉक्टर हैरिस ग्रोवर द्वारा। देखिए उसको किस तरफ से उसको ट्रीटमेंट दिया जा रहा है। देखिए उसको किस तरफ उसको थ्रस्ट दिया जा रहा है। ठीक आप लोगों को भी अगर ये समस्या हो तो आप ज़रूर चिरोपैथिक डॉक्टर हैरिस ग्रोवर द्वारा आप ये ट्रीटमेंट ले सकते हैं। देखिए कैसे उसको पाँव को एडजस्टमेंट किया जा रहा है। देखिए किस तरफ एडजस्टमेंट किया है। देखिए कैसे ट्रीटमेंट द्वारा पाँव को समांतराल कर दिया गया।